ऑलराइट गाइस, सो गुड मॉर्निंग। अभी हम बेनिली लेके जा रहे हैं सर्विसिंग करने। और आप सोच रहे हो ये बैग में क्या है, तो ये बैग में पूरा बेनिली का सामान है। चार बोतल है भाई साहब ऑयल के, और इसमें ऑयल फिल्टर भी है, एयर फिल्टर भी है, कूलेंट है, मतलब बहुत कुछ है। वो आपको जब हम गैरेज में पहुंचेंगे तब हम बताएंगे। ये अपनी i20 और क्लाइमेट अभी थोड़ा अच्छा दिख रहा है, बारिश नहीं है। ये अपनी यूनिकॉर्न, मेरा पहला प्यार, बहुत बुढ़ी हो गई है अभी, 15-18 साल हो गए। अब इसको लेके जाते हैं हाथी को। आवाज देखो गाइस, आवाज, सारे पैसे ये आवाज के। बहुत हेवी है, बहुत ज्यादा हेवी है। सो फाइनली हम घर से निकल चुके हैं और ये हमको गांव से जाना पड़ता है। आई होप साउंड अच्छा आ रहा होगा। ये जो मैंने माइक लगाया वो DJI का माइक है, DJI का माइक मिनी। और अपना जो सेटअप है वो एक्शन 5 प्रो है। तो हमारी जर्नी स्टार्ट हो चुकी है। इधर से अप्रॉक्स 10 किलोमीटर की डिस्टेंस पे गैरेज है जिसमें हमको जाना है और इसकी सर्विसिंग करनी है। इस हाथी की सर्विसिंग करनी है। देखते हैं भाई कितना कॉस्ट, कितना खर्चा आता है और माइक कैसे चल रहा है वो भी आप बता दो, क्योंकि जो इसमें हमने DJI माइक मिनी लगाया है और इसका जो गेन है वो -8 -7 पे हमने सेट किया है। फिलहाल वाइज़र ऑन है, मतलब बंद नहीं किया हूँ मैंने। आगे जाके मैं वाइज़र भी बंद करूँगा। बारिश में क्या दिखता है यार, मतलब देख सकते हो कितना ग्रीन ग्रीन है। बट एक ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है, जो कि ये खड्डे देख सकते हो कंडीशन क्या है। बहुत दिमाग खराब होता है खड्डों से। अब जरा खींचते इसको, वाइजर बंद कर दे। बाय द वे मेरी बाइक में जो साइलेंसर लगा हुआ है, एग्जॉस्ट लगा हुआ है, वो एक्सिल 55 का लगा हुआ है। और क्या भाग रही है भाई साहब, क्या भाग रही है, एकदम गोली की तरह चल रही है। ओए होए होए, पटाखे देख सकते हो कैसे फूट रहे हैं। ओए होए, क्या मजा आ रही है। आई डोंट नो कितने लोगों का सपना होता है GoPro लगा के, कौन सा भी कैमरा लगा के हेलमेट में मोटो व्लॉग करने का। मेरा तो सपना बहुत पहले से था, जब से मैंने YouTube की जर्नी स्टार्ट किया तब से। बट कभी मौका नहीं मिला। मेरे पास वैसी बाइक नहीं थी जिससे मेरे को मोटो व्लॉग करना था। डेफिनेटली मेरे पास यूनिकॉर्न है, करिश्मा R है, बट मेरे को साउंड चाहिए था, ये साउंड चाहिए था। ये साउंड किधर मिलेगा भाई साहब, ये साउंड के मैंने पैसे दिया हूँ। और डेफिनेटली पब्लिक बोलेंगे कि बेनिली क्यों लिया आपने, तो भाई साहब इनलाइन 4 मशीन ये प्राइस में आई डोंट थिंक आपको मिलेंगी। डेफिनेटली मार्केट में तो बहुत है, Kawasaki Z900, Z800 मेरे को तो लेनी थी, बट बेवकूफ़ी है वो लेना। बिकॉज अगर आप 150-200 सीसी चला रहे हो बाइक, 900 सीसी या 800 सीसी पे आप अगर शिफ्ट हो रहे हो तो इट्स लाइक बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इसीलिए मैंने सोचा कि भाई साहब मैं 150-200 सीसी चलाया हूँ आज तक मेरी लाइफ में, तो बेटर है मेरा डिसीजन 600 सीसी ही ले दे। क्योंकि बोलते हैं ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेना पड़ता है, पावर को समझने में ही बहुत टाइम लगता है। और देख सकते हो सब कितना मस्त ग्रीनरी अभी फ़िलहाल बारिश नहीं है तो अच्छा है, नहीं तो फिर बारिश रहती तो वाट लगती मेरी। ऑलराइट, सो बारिश लग गई गाइस, तो इसलिए हम इधर रुके। अभी जाते हैं। तो अभी ये एंगल को हमने सेलेक्ट किए बिकॉज दूसरा एंगल भी ज़रूरी है। और बारिश लग रही है, थोड़ा थोड़ा बूंदाबांदी हो रही है, बट ब्लॉक भी करना ज़रूरी है। तो वाइज़र को करते बंद और भाई साहब जाते।
बारिश लग रही है, आई डोंट केयर, बिकॉज भाई साहब DJI Osmo Action 5 Pro से भी वीडियो शूट हो रहा है और अपने पास तो DJI माइक मिनी है, वायरलेस माइक जो कि हेलमेट के अंदर है, तो फ़र्क नहीं पड़ता कितनी भी बारिश हो जाए। अगर GoPro होता तो ख़त्म था। सो बारिश लग रही थी इधर, रुक गए हम और अभी जस्ट मैंने ये रेन कोट पहना हूँ। थोड़ी थोड़ी बारिश लग रही है, बूंदाबांदी, पर अपना व्लॉग नहीं रुकना चाहिए। वीडियो क्वालिटी और वॉइस क्वालिटी कैसी है बता दो। बस सिर्फ और 5 किलोमीटर जाना है हमको। बारिश का रुकने का नाम नहीं ले रही है। ऑलराइट गाइस, सो फाइनली हम गैरेज में पहुंच चुके हैं। फाइनली बारिश रुक गई है, जो कि आप देख सकते हो। और ये है गैरेज, रॉयल गैरेज, जो कि खेड़ी में है। और ये अपनी बाइक है इधर, इसको सर्विस करते हैं और कितना खर्चा आया वो बताते हैं और क्या क्या करने वाले आज हम पूरा सर्विस वो अभी आपको बताते हैं। सब देख सकते हो पूरा बैग भर के हमने सामान लेके आ चुके हैं। इसमें देख सकते हो ये पूरा इंजन ऑयल है, देख सकते हो इतना सब कुछ मैंने ऑर्डर किया हो। इंजन ऑयल है मुटोल का 7100 10W50, ये टोटल 1 लीटर एंड 1.5 लीटर। ये है इंजन फ्लशर। उसके बाद ये मैंने टेल टीडी भी मंगाया है, इससे ज़रा मतलब टायर ब्रॉड लगेगा। ऑयल फिल्टर भी है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है वैसे आप थ्रोटल क्लीनर, तो ये भी रिक्वायर्ड है। उसके बाद ये मोटोल का चेन क्लीनर और चेन ल्यूब भी इधर पड़ा हुआ है, ये ब्रश भी है। और ये है अपना एयर फिल्टर। अपनी बाइक इधर स्टार्ट किया वो लोग ने, ऑलरेडी की खुल रही है, टैंक ओपन हो रहा है। ओए ये ऐसा दिखता है तो सब टैंक निकल चुकी है। और ये है पूरा थ्रोटल, ठीक है। ये अभी ओपन करेंगे, फिर थ्रोटल को क्लीन करेंगे और फिर देखेंगे क्या कंडीशन है अपनी बाइक की। तो देखो कैसी दिख रही है। ये अपना थ्रोटल, ये थ्रोटल और ये एयर फिल्टर। ये है अपना एयर फिल्टर की कंडीशन, थोड़ा बहुत ठीक है बट आई थिंक चेंज करना ही चाहिए। टोटल पूरा देख सकते हो, ये पूरा भी इसको क्लीन करना है। ये है हमारा स्पार्क प्लग, देख सकते हो कंडीशन इसकी भी मतलब उतनी ख़राब नहीं है। आई थिंक क्लीन करेंगे तो अच्छा हो जाएगा। और 4 स्पार्क प्लग लगते हैं इसमें, देख सकते हो। ऑयल पूरा हमने निकाल दिए, पूरा काला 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 है पूरा। ये है ऑयल फिल्टर हमारा पुराना वाला, इसकी कंडीशन आप चेक कर सकते हो। मतलब ये है हमारा न्यू ऑयल फिल्टर। अभी थोड़ा इसमें हम ऑयल डालेंगे और इसको फिट करेंगे। डेफिनेटली जब भी आप सर्विसिंग करते हो तो ये ऑयल फिल्टर भी चेंज करना ज़रूरी है। इसको फिट करते हैं। ऑयल फिल्टर लगाने के बाद ये बेल्ट से भी अपने को टाइट करना पड़ता है। जो डाल रहा है इंजन ऑयल वो है मुटुल का 7100 10W50। तो ये अपना नया एयर फिल्टर है, जैसे कि आप देख सकते हो पुराना वाला गंदा हो चुका है तो हमने नया ये एयर फिल्टर लगा रहे हैं। ऑलरेडी गाइस तो हमारा एयर फिल्टर लग चुका है नया वाला, थ्रोटल भी क्लीन हो चुका है। वैसे अब ऑलरेडी हमारा थ्रोटल क्लीनर हो गया करके, इंजन फ्लश भी क्या देख सकते हो हो गया। अभी थोड़ा क्लच मेरा टाइट आ रहा है तो वही देख रहे हैं। नॉर्मल चेकअप है लाइक कूलेंट वगैरह वो सब चेक करेंगे, उसके बाद रेडी टू गो। ऑलमोस्ट 2 घंटे हो चुके हैं हम इधर। ये यामा की RX 100 1989 का मॉडल है, बाय द वे सेल में है, मतलब अप्रोक्स 80,000 लोग सेल करे। ये गैरेज ऑनर की ही बाइक है, मतलब देख सकते हो कितनी मस्त है। एक ज़माने में लोग पागल थे ये बाइक को और आज भी है, क्योंकि
इसकी फायरिंग ऐसा क्रेजी है। अभी हम कूलेंट डाल रहे हैं तो गाइस ऑलरेडी हमारी टिल टीडी निकल चुकी है, मतलब जो थी। अभी जो हमने लेके आए नहीं वो लगेंगे इधर। इसी दिख रही थी पुरानी टिल टीडी, अब नहीं जो दिखेंगी वो भाई साहब ऐसी दिखेंगी, ऐसी लगेंगी। तो टायर काफ़ी ब्रॉड दिखेगा, मज़ा आएंगे। टेल टीडी ऑलरेडी बैठ गई है, मतलब लग चुकी है। टैंक भी हो गया है, ऑलमोस्ट काम हो चुका है। अभी सिर्फ चेन टाइट करनी है। वैसे अब अपनी नई टेल टीडी देख सकते हो लग चुकी है। अब सिर्फ नंबर प्लेट लगाना है, स्क्रू फिट करना है, इंडिकेटर लगाना है, दैट्स इट। दोनों इंडिकेटर भी लग चुके हैं, जस्ट अपना नंबर प्लेट लगना है। नंबर प्लेट भी देख सकते हो हमारा 601 है, बट उसको 600i हमने किए हैं बिकॉज अपनी बेनेली भी 600i है, तो इसीलिए नंबर वैसा किए हमने। हमारी ऑलरेडी बाइक सर्विस करके हो चुकी है, जस्ट टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं वो लोग एंड देन वी गुड टू गो। ऑलराइट गाइस, सो अपना बेनेली का काम हो चुका है। टोटल 1500 रुपीज़ मैकेनिक ने लिया, बाकी जो भी सामान था वो पूरा मेरा था। अप्रॉक्स मान के चलो 10,000 का खर्चा आता है अगर आपको बाइक सर्विस करनी है तो। मैंने 600 है और अभी मतलब बहुत ही फ्री हो गई है, इंजन बहुत ही ज़्यादा फ्री हो चुका है। क्लच भी बहुत ही टाइट था, बट वो भी क्लच भी बहुत ज़्यादा अभी लूज फ्री हो चुका है।